क्या आपने कभी सुना है कि लाल रंग की बारिश होती हो? जाहिर सी बात है नहीं, लेकिन हाँ, केरल के इडुक्की में आसमान से खून जैसी बारिश होती है, जिसे देखकर लोग भी हैरान रह जाते हैं। इसका रहस्य क्या है, ये कोई नहीं जानता। कुछ वैज्ञानिकों ने इसे सूक्ष्म जीवी और काई के कण बताया है, तो कुछ इसे अलौकिक शक्ति या फिर दूसरी दुनिया का संकेत मानते हैं। ये विज्ञान है या कोई रहस्य है? इसको लेकर क्या है आपकी राय? कमेंट में जरूर बताएं।